मित्रों, पुरानी खांसी से संबंधित कई बीमारियों के बारे में मैं पहले भी बता चुका हूँ। तो आज बात करेंगे गले और फेफड़ों की बीमारियों में खांसी का महत्व एवं इलाज। मैं डॉक्टर ज्ञानेंद्र गुप्ता, वरिष्ठ श्वास दमा, टीबी एवं गहन रोग विशेषज्ञ, रिद्धि सिद्धि क्लिनिक, राजेंद्र नगर, बरेली से अपने YouTube चैनल RS हेल्थ केयर में सभी श्रोताओं का स्वागत करता हूं। जैसा आपको विदित है, आज का टॉपिक पुरानी खांसी का संबंध फेफड़े और गले से है। अधिकतर लोगों को ऐसा लगता है कि खांसी का संबंध गले से संबंधित होता है, लेकिन अधिकतर लोगों में फेफड़ों की वजह से भी लंबी खांसी आती है। ऐसे व्यक्ति वो लोग हैं जिनको लगातार बार बार खांसी का आना, दवाई लेने के बाद भी खांसी का पूरी तरह ठीक ना होना, दवाई बंद करने के बाद फिर से खांसी का होना कॉमन लक्षण है। जैसा आपको विदित है, गले की कॉमन बीमारियां जैसे कॉमन कोल्ड या गले की और बीमारियां एक खांसी की कॉमन वजह होती हैं। ठीक उसी प्रकार फेफड़े की बीमारियां भी बहुत ज़्यादा कॉमन हैं, जैसे एलर्जी का होना, निमोनिया का होना, टीबी का होना एवं लंग कंजेशन का होना। फेफड़े की बीमारियों में अधिकतर बलगम का आना, बुखार का आना व सांस का फूलना कॉमन एसोसिएटेड सिम्टम्स होते हैं। मैं मित्रों एक अलग तरीके से इसी बात को समझाना पसंद करूंगा। जैसे इस एक्सरे में आप देख रहे हैं कि लंग की दोनों फील्ड काली ब्लैक है और चारों खाने ब्लैक हैं। इस तरीके के पेशेंट में फेफड़े की बीमारियों की संभावना बहुत कम होती है। लेकिन अब इस एक्सरे में देखिए कि दोनों तरफ के फेफड़े की कलर सफेद हो गए हैं और कोने भी सफेद हो गए हैं। ऐसे पेशेंट में या ऐसे एक्सरे में फेफड़े की बीमारियों की संभावना बहुत ज्यादा होती है। मित्रों, यदि लगातार बार बार खांसी का आना, बलगम, सांस फूलने के साथ या बुखार के साथ खांसी लगातार बनी हुई है, ऐसे फेफड़ों के बीमारी में मैं आपकी मदद कर सकता हूं। आप सलाह लेके अपनी बीमारी को ठीक कर सकते हैं और निरोगी रह सकते हैं। धन्यवाद।